तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि जैसे आपके फ़ोन में कॉल आता है या फिर मैसेज आता है, तो आप लोग कॉल आता है तो कोई आप सॉन्ग लगाए होते हैं या फिर जो भी रिंगटोन लगाए होते हैं फ़ोन का, तो वो बजता है। तो मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने खुद के नाम का रिंगटोन फ़ोन में लगा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, सबसे पहले आपके फ़ोन में जो ब्राउज़र है, जैसे यूसी ब्राउज़र है या फिर यूसी मिनी है या फिर क्रोम है, जो भी है उसे ओपन करेंगे। मेरे पास यूसी ब्राउज़र है, मैं यूसी ब्राउज़र ओपन करूँगा। स्किप कीजिए, ये ऐड दिखा रहा है। हाँ, फिर यहाँ पे गूगल ओपन कीजिए और गूगल पे सर्च कीजिए बेस्ट वेब। बेस्ट वेब ये एक वेबसाइट है, यहाँ से आप सॉन्ग भी डाउनलोड कर सकते हैं। और ये जो फर्स्ट वाला दिख रहा है ऑप्शन, इस पर क्लिक कीजिए और फिर नीचे इसको धीरे से स्क्रॉल कीजिए और ये रहा आपका योर नेम रिंगटोन। यहाँ पे इस पर आप क्लिक कीजिए तो ये यहाँ पे पूछ रहा है आपसे नेम रिंगटोन विथ म्यूज़िक और माय नेम रिंगटोन एंड्रॉयड ऐप, ये दोनों आपको ऑप्शन मिल रहा है। तो आप जैसा चाहें वैसा। और यहाँ पे देखिए ऊपर में पूछ रहा है हिंदी रिंगटोन या फिर हिंदी रिंगटोन विथ कॉलर नेम, हिंदी मैसेंजर टोन, इंग्लिश रिंगटोन, इंग्लिश मैसेंजर टोन। तो जैसा आप जो सिलेक्ट करना चाहें वो कर सकते हैं। तो मैं फ़िलहाल ये करूँगा नेम रिंगटोन विथ म्यूज़िक। तो यहाँ पे देखिए पूछ रहा है कि आपका नाम किस चीज़ से है, किस स्पेलिंग से आपका नाम शुरू होता है। तो जिस चीज़ से भी शुरू हो, मेरा के से शुरू होता है। तो यहाँ पे देखिए बहुत सारा दे रहा है। शुरू में ही आपको देखिए के अग्रवाल प्लीज़ पिकअप द कॉल सेइंग, के जी पिकअप द फ़ोन सेइंग, एम जी पिकअप द फ़ोन, कहो स्वी टैंक भैया फ़ोन तो उठावा सेइंग। तो यहाँ पे देखिए बहुत सारा दिया हुआ है आपके नाम के हिसाब से। अगर आपका नाम इस पेज पे नहीं है तो आप सेकंड पेज ओपन कीजिएगा, फिर थर्ड पेज, फिर फोर्थ पेज। सेकंड पेज यहाँ पे ओपन कीजिए। अगर सेकंड पेज पे नहीं मिले तो यहाँ पे थर्ड पेज। देख रहे हैं आप कितने सारे पेजेस हैं, 36 पेज दिया है। और ये सब असेंडिंग ऑर्डर, जैसे के ए है तो इसके बाद से के बी से, तो जैसे यहाँ पे आप देखते हैं ना एकदम असेंडिंग ऑर्डर में दिया हुआ है, डिक्शनरी वगैरह में रहता है। तो इस तरह गाइज अपना नेम। और इसके बाद से मैं दिखा दे रहा हूँ आपको कि कैसे डाउनलोड करेंगे। मान लीजिए ये मेरा कैफ खान से है, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे ऐसे सिंपली और फिर यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आ गया और यहाँ डाउनलोड पे क्लिक करेंगे। डाउनलोड आ गया यहाँ पे। तो अगर आपको देखना है कि अच्छा है कि नहीं, तो ऑनलाइन भी प्ले यहाँ पे दे रहा है, ऑनलाइन प्ले करके सुन सकते हैं और फिर डाउनलोड कर सकते हैं। थैंक यू फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए। प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और कमेंट करना। और अगर आपको और भी कोई ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करिए, मैं ज़रूर वीडियो बना के आपको शेयर करूँगा। थैंक यू।